तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारा सब्जियों का पेड़ है उस पर कितनी सारी काली चींटियाँ घूम रही है। तो ये काली चींटियाँ काफ़ी ज़्यादा संख्या में हैं, तो इसके लिए हम एक सलूशन लेके आएंगे और वो सलूशन काफ़ी आसान होगा, इससे सारी चींटियाँ मर जाएगी। अब देखते हैं अब हमें करना क्या है कि कितना भी 1 लीटर पानी में आपको बस 3-4 वॉशिंग पाउडर जो भी आप यूज़ करते हैं उसे लेना है, उसे मिक्स करना है, उसका फोम रेडी करके, फोम भी होगा तो भी चलेगा, नॉर्मल वाटर भी चलेगा, उसको स्प्रे कर देना है और आपको 1 घंटे के अंदर रिज़ल्ट मिलेगा और सारी जो एंड्स है वो मर जाएगी, सारी चींटियाँ मर जाएगी। बस वो काले धब्बे वो रह जाएंगे, वो भी और एक स्प्रे अगर आप करेंगे तो वो उसमें ख़त्म हो जाएंगे। तो बस ये काफ़ी ईजी है, ये करिए और एंड से छुटकारा पाइए। धन्यवाद।